और फिर आपको लगता है कैबिन क्रू इज ऑल ग्लैमर। असली सच मैं आपको बताती हूँ। स्लीप ऑन टाइम ये क्या होता है? आज रात को लैंडिंग, कल सुबह टेक ऑफ, बॉडी कंफ्यूज रहती है, पर अलार्म बजते ही यूनिफॉर्म पहन लेते हैं। फेस्टिवल विद फैमिली ये तो नहीं होने वाला। दिवाली हो या क्रिसमस, हम तो फ्लाइट में जाएंगे। फैमिली वीडियो कॉल पे केक काटेंगे, हम गार्डन में हैप्पी दिवाली विश कर देंगे। ईटिंग ऑन टाइम ये क्या होता है? रात में 2 बजे लेओवर पहुंचे तो ब्रेकफास्ट कर लिया, सुबह 10 बजे ड्यूटी खत्म हुई, लंच नहीं तो डिनर खा लिया। मील टाइम बिल्कुल उल्टा, पर पेट तो भरना है ना। नई नई डेस्टिनेशन जाते हैं, घूमते तो हमेशा है, पर मैटर ऑफ फैक्ट 6 घंटे का लेओवर, सिटी घूमने का तो टाइम ही नहीं है। होटल पहुंचो, थोड़ी नींद लो, फिर वापस एयरपोर्ट। ट्रैवल करते हैं दुनिया भर, पर एक्सप्लोर कभी कभी। टाइम विद फ्रेंड्स एंड फैमिली नहीं नहीं, दोस्त की शादी, भाई का बर्थडे या मम्मी का चेकअप सब मिस करते हैं। वीडियो कॉल से बात, गिफ्ट भेजो, पर साथ नहीं होते हैं। सो नेक्स्ट टाइम व्हेनेवर यू फ्लाई, लुक क्लोजर टू दैट ब्रेव स्माइल।